किसी शख्स ने एक दिन आतम ताई से पूछा कि तूने कभी अपने से भी बड़ा सखी देखा है? कहने लगा हाँ, मैंने अपने शहर का एक बाबा देखा तो मुझसे भी ज्यादा सखी। कहने लगे मैंने सारे शहर की दावत पकाई, छोटे बड़े अमीर गरीब सारे आए, दावत पकाई सारे शहर की, सब लोग आए, हर आदमी को मैंने बुलाया। मैंने सोचा कि जरा देखूं तो सही पलट के कोई रह तो नहीं गया जो आया ना हो। चेहरे पे मैंने नकाब डाला और मैं बाहर निकला। एक ज़ईफ बुजुर्ग लकड़ आ रहा, जंगल में लकड़ियां काट रहा। मैं उसके पास गया तो मैंने कहा बाबा तुझे नहीं पता आज आतम ताई की दावत है, तू नहीं गया? कहने लगा बेटा मुझे खबर आई थी, इत्तला मिली थी पर मैं नहीं गया। तू क्यों नहीं गया? कहने लगे मुझे हाथ की कमाई करके खाने का चस्का लग गया है, मजा लग गया है हाथ की कमाई खाने का। अब मुझे दूसरे के दस्तरखान पर जायका नसीब। कहते मैं पलटने लगा तो बाबे ने बुलाया, कहने लगा इधर आ यार। मैं गया तो उसने 5 आने निकाले। कहने लगा आतम ताई का जो बंदा लंगर पकाने वाला हुआ ना, ये 5 आने उसे दे देना। आतम ताई को जरूरत नहीं मेरे पैसों, तो बड़ा अमीर आदमी है, ये उसको दे देना 5 आने लंगर वाले को। और उसको कहना बड़े बड़े नेक लोग आए हैं दावत में, 5 आने मेरे भी शामिल कर, मेरे दिए हुए पैसों से लुकमा खा लेगा तो अजर मिल जाएगा। आतम ताई कहते हैं मैंने खैंच के निकाब उतारा और बाबे को कहा यार सीने से लग जा, मैं तो मालदार होके सखी हूँ, तू गरीब होके बड़ा सखी।